दोस्तों, आपने अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में तो बहुत सुना होगा, पर क्या आप जानते हैं अमेज़न रेन फॉरेस्ट कैसे बना? क्या यह पहले से ही था? चलिए जानते हैं। दोस्तों, ये बात है जुरासिक टाइम की, जब बहुत समय पहले धरती पर डायनासोरों का राज हुआ करता था और अमेज़न रेन फॉरेस्ट की जगह पर एक नॉर्मल फॉरेस्ट हुआ करता था, क्योंकि बहुत से डायनासोर अपनी हैवी डाइट की वजह से इस जंगल को फैलने नहीं दिया करते थे। लेकिन दोस्तों, जब पृथ्वी पर उल्कापिंड गिरा तो उसे समय डायनासोरों का अंत हो गया था। फिर दोस्तों, पृथ्वी पर हजारों साल बाद नए जीवन की शुरुआत हुई और इन सब जीवन में से एक जीवन था अमेज़न जंगल का। जी हाँ दोस्तों, इस बार अमेज़न जंगल था, लेकिन उसे खाने वाला कोई डायनासोर नहीं था और यह जंगल हजारों साल तक बिना रोक टोक के बढ़ता रहा और फिर जन्म हुआ एक विशाल जंगल का, जिसे आज हम अमेज़न जंगल के नाम से जानते हैं।